अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे कि ये जो आपको रेड में नज़र आ रहे हैं ये अल्फ़ाबेट्स मिलके क्या साउंड बनाते हैं। ठीक है, आपको पता है नहीं, इनको हम अल्फ़ाबेट्स कहते हैं। ठीक है, ये तीनों अल्फ़ाबेट्स मिलके क्या साउंड बनाएंगे और हम ऐसे वर्ड्स को कैसे ब्लेंड करेंगे। ठीक है जी, चलते हैं, शुरू करते हैं जनाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के पाक नाम से शुरू करते हैं। गाइल्स मॉन्टेसरी एंड स्कूल। अच्छा जी स्टूडेंट्स, आज हमारा है लेसन नंबर 53। ठीक है, और हम कर रहे हैं एडवांस फोनिक्स ताकि आप बन जाएं ज़बरदस्त किस्म के रीडर। ठीक है, तो ये दिस इज 53 है लेसन, इसका मतलब 52 आप पढ़ चुके हैं, तो ज़बरदस्त रीडर आपको बनना चाहिए अभी तक। अच्छा जी, ये देखें जी स्टूडेंट्स, ये क्या शेप है फिश की और ये क्या शेप है, क्या है दोनों शेप? दोनों शेप हैं सेम और दोनों साउंड भी हैं सेम। क्या साउंड है ये? जी आई। और ये क्या साउंड है? बिल्कुल जनाब, आई। हमने आपको बताया था कि साउंड तो सेम रहेगी, फ्रेंडशिप किसी से भी हो सकती है। भाई फ्रेंडशिप किसी भी के साथ भी करने का हमें कोई मसला नहीं है, लेकिन हम अपनी साउंड किसी को नहीं देते। तो यहाँ क्या आई, यहाँ भी आई। अब ये देखो, ये आई करेगी नई फ्रेंडशिप, हो गई फ्रेंडशिप, जियो रह जाए। ठीक है, अब क्या रूल है? फ्रेंडशिप तो हो जाएगी पर साउंड नहीं बदलेगी। तो ये तीनों मिलके आई जी है, ये दोनों मिलके क्या साउंड बनाते हैं? आई। ये तीनों मिलके क्या साउंड बनाए? आई। क्या साउंड बनाएंगे? आई। और ये भी साउंड है आई। आज हम इस आई साउंड के साथ ब्लेंड्स की प्रैक्टिस करेंगे। चलते शुरू करते हैं। अच्छा जी, पहला वर्ड मेरे पास आ गया है, ये है ह। ये साउंड क्या? आई। क्या बना? हाई। यस, गुड जॉब, वेल डन। अच्छा जी, हाई क्या चीज़ है? हाई होता है बहुत ऊंचा होना। जैसे ये देखो, ये जैसे गुड्डो जो है ये नीचे से आवाज दे रही है ऊपर ऊंचाई की तरफ, तो शी इज कॉलिंग एट अ हाई बिल्डिंग। ठीक है, ऊंची बिल्डिंग की तरफ। तो हाई होता है ऊंचा होना और ऊपर होना जी। तो अब आ गया हमारे पास एक नया वर्ड ब्लेंड करने के लिए। ठीक है, ये साउंड आज आपने सीखी, क्या साउंड है? आई। क्या साउंड है? आई। ये क्या साउंड है? आई। ये ल। आई ठ, लाइट। यस, गुड जॉब, वेल डन। अच्छा देखिए, लाइट क्या होता है? लाइट होती है ऐसी जो लाइट होती है, इसको हम कहते हैं लाइट। ठीक है, आपको सबको पता है लाइट क्या चीज होती है। ठीक है जी, आगे चलते हैं जनाब जी। नेक्स्ट क्या है जी साउंड? ये साउंड है न। और ये क्या आज हमने, अच्छा ये नेक्स्ट ब्लेंड क्या है? वर्ड है ये। ठीक है, ये क्या है साउंड? आई ठ, नाइट। यस, गुड जॉब, वेल डन। नाइट क्या चीज होती है जनाब? नाइट होती है गहरी रात को हम कहते हैं नाइट। जैसे इसके अंदर ये जो है ट्रॉल घूम रहा है। ठीक है, तो ये नाइट है, गहरी रात को हम कहते हैं नाइट जी। आ गया जनाब नया वर्ड टू ब्लेंड। ये साउंड आज हमने सीखी, क्या साउंड है? आई। अच्छा जी, ट। आई ठ। क्या बना? टाइट। यस, गुड जॉब, वेल डन। टाइट क्या होता है? टाइट होता है बहुत जोर से कस देना। जैसे ये बच्चा इस बॉटल के ऊपर टाइट करके कॉर्क लगा रहा है, इसको कहता है कस देना, टाइट करना। ठीक है जी, आगे चलते हैं जनाब जी। जनाब आ गया नया वर्ड। अच्छा जी, ये साउंड हमने आपको पहले सिखाई हुई, क्या साउंड है? थो। बिल्कुल जनाब, ये साउंड है थ। और ये आज हमने सीखी क्या? आई। क्या बने? थ, आई, थाई। यस, गुड जॉब, वेल डन। थाई क्या होता है? थाई होती है रान। ठीक है, रान को हम कहते हैं थाई। जैसे ये बकरे की रान ना कटी हुई बुचर शॉप के ऊपर होता है, कसाई की दुकान पर, और हम कहते हैं यार मुझे गोट की थाई खानी मुझे बहुत पसंद है। ठीक है, और आपकी टांगों में भी रान होती है, इसको कहते हैं थाई। आगे चलते हैं जनाब जी। आ गया नया वर्ड टू ब्लेंड जी। ये साउंड आज हमने सीखी, अब इसको ब्लेंड कहते हैं फ, आई ठ। क्या बना? फाइट। यस, गुड जॉब, वेल डन। फाइट क्या होता है? फाइट होता है दंगा करना, झगड़ा करना, लड़ाई करना, फसाद करना। जैसे ये दोनों रिंग के अंदर हो गए हैं, रेडी टू फाइट जी। आगे चलते हैं जनाब जी। जनाब जी, ये साउंड है म। ये आज हमने सीखी क्या? आई ठ, माइट। यस, गुड जॉब, वेल डन, माइट।
माइट क्या होता है? माइट होता है शायद, जिसको उर्दू में कहते हैं शायद। जैसे ये बच्चा सोचे यार शायद कि मुझे जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी, सोच रहा है शायद कि यार मैं अपने काम में कामयाब हो जाऊं कि नहीं, शायद मैं एक ज़िंदगी में बड़ा आदमी बन सकूंगा कि नहीं, तो माइट होता है शायद। ठीक है जी, आगे चलते हैं जनाब जी। आ गया एक नया वर्ड टू ब्लेंड, ये साउंड है आई। इन दोनों को इकट्ठा करके क्या बनता है? बर आइट ब्राइट। यस, गुड जॉब, वेल डन। ब्राइट होता है बहुत ज्यादा रोशनी होती है। देखिए जैसे ये सारी बड़ा ब्राइट है पानी के ऊपर, सूरज जब चमकता है ना, सूरज को भी कहते हैं सन लाइट इज वेरी ब्राइट। या ये देखो पानी के ऊपर द लाइट इज वेरी ब्राइट। तो ये थे आज के वर्ड। उम्मीद है आपने एक नई ब्लेंडिंग सीख ली है और ज़बरदस्त प्रैक्टिस करें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।